नमस्कार। आज हम बहुत ही महत्वपूर्ण विषय को लेकर आपके सामने उपस्थित हुए हैं। आजकल आप देख रहे हैं सर्दियाँ शुरू हो रही हैं और सबको जुकाम की दिक्कत शुरू हो गई है। नाक का बंद होना, सर्दी खांसी लग जाना, कफ का जम जाना, नासिका छिद्रों का बंद हो जाना, सिर में दर्द होना, छींकें आना, जुकाम इत्यादि ये समस्याएं आज बहुत शुरू हो गई हैं। आज हम इनका उपचार प्राकृतिक रूप से किस प्रकार आप कर सकते हैं ये लेकर आपके सामने उपस्थित हुए हैं। सबसे पहले सर्दी और खांसी। सर्दी खांसी जब भी आपको हो, सबसे पहले गुनगुना पानी पीना शुरू करो और ये अंगूठे के ऊपर से लेते हुए नीचे तक ऐसे दबाते हुए आइए, पूरा ऐसे नीचे तक। ये आपके सिर से लेके गर्दन तक, छाती तक के पॉइंट्स हैं। सर्दी खांसी में जैसे आप इसको दबाना शुरू करोगे, सर्दी खांसी में आपको आराम आना शुरू हो जाएगा। ऐसे ही इस हाथ के अंगूठे के सारे पॉइंट्स नीचे तक इस प्रकार दबाइए, आपको तुरंत आराम आना शुरू हो जाएगा। सर्दी खांसी में आपको आराम आना शुरू हो जाएगा गुनगुना पानी पीते ही और ये पॉइंट दबाते ही। उसके बाद कई लोगों के नासिका छिद्र बंद हो जाते हैं। ऐसे दिक्कत में क्या करना है कि ये नासिका हैं आपके दोनों पॉइंट्स, ये इनको दबाइए। इनको इस प्रकार से 2 से 5 मिनट दबाने से आपके नाक तुरंत खुल जाएगा। ऐसे ही बिल्कुल नासिका से बिल्कुल ऊपर ये इस पॉइंट को भी साथ में दबाएं तो आपको ज़्यादा फ़ायदा होगा। नासिका आपके तुरंत खुल जाएंगे। आपको नासिका को खोलने के लिए कोई और दवा को सूंघने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। 2 से 5 मिनट इन पॉइंट को दबा लीजिए, तुरंत आपके नासिका छिद्र खुल जाएंगे। इसके बाद कई लोगों को बहुत ज़्यादा कफ जमता है, छाती में बहुत कफ जमता है, बहुत परेशानी होती है। ऐसे परेशानी में आप पानी लीजिए, उसमें काली मिर्च का पाउडर डालिए, थोड़ा सा उसमें नमक डालिए, उसको अच्छी तरह से उबालिए। इस प्रकार बनाए हुए पानी को सिप कर करके पीजिए, आपको कफ की दिक्कत बिल्कुल ठीक हो जाएगी। आपको कफ से तुरंत आराम हो जाएगा। कई लोगों को जुकाम खांसी और खांसी बहुत बड़ी बड़ी खांसी होने लग जाती है। अब बहुत बड़ी खांसी में क्या करना है आपको कि अदरक का रस, हल्दी और थोड़ा सा नमक, इन तीनों को पानी में मिला के अच्छी तरह उबालिए और वो पानी सिप कर करके पीजिए। ऐसे पानी को पीने से आपकी बड़ी खांसी में आपको बहुत आराम आएगा। आजकल जैसी सर्दी खांसी शुरू होगी तो साइनस की दिक्कत भी शुरू हो जाएगी। ऐसे लोगों को जिनको साइनस हो जाता है, उनको जितने भी ऊपर के टिप हैं